الحمد لله حمدا موافيا لنعمه مكافيا لمزيده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وجنوده أما بعد قال الله سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم محترم بزرگ دوستو عزیز زینی بھائیوں اللہ تعالیٰ نے ہم سب پر احسان عظیم فرمائے کہ ہم سب کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امتی اللہ تعالیٰ نے بنائے. اللہ تعالیٰ نے یوں تو بے شمار نعمتیں مجھے اور آپ کو عطا فرمائی ہیں, جس کو فرمایا کہ وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, کہ تم ہماری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے, کہ واقعی بڑی نعمتیں اللہ نے دیں. لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو امتی بن جانا یہ بھی نعمتوں میں بہت بڑی اور بلکہ کہا جائے سب سے بڑی نعمت ہے تو غلط نہیں ہے. اس کا اظہار اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی گردنوں پر بہت بڑا احسان فرمایا کہ انہی میں سے ایک رسول کو اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ تعالیٰ نے ہماری گردنوں پر بہت بڑا احسان فرمایا. یہ سعادت ہمیں عطا فرمائی کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے اس امت کو بہت اونچا اٹھایا, بڑے مقامات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے ہیں. بلکہ علماء نے ارشاد فرمایا کہ جیسے دنوں میں سب سے زیادہ عظیم دن جمعہ ہے, راتوں میں سب سے عظیم رات شب قدر ہے, مہینوں میں سب سے عظیم رمضان المبارک ہے, کتابوں میں سب سے عظیم قرآن پاک ہے, شہروں میں سب سے عظیم شہر مکہ اور مدینہ ہے, پانیوں میں سب سے عظیم پانی زمزم ہے, اور کنوؤں میں سب سے عظیم کنواں زمزم کا, پتھروں میں سب سے عظیم پتھر حجر اسود ہے, فرشتوں میں سب سے عظیم حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے, نبیوں میں سب سے عظیم تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ایسے ہی ارشاد فرمایا کہ قوموں میں سب سے عظیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. اللہ نے اس امت کو بڑے اعزاز عطا فرمائے, بڑے مقام عطا فرمائے. مقام بلند کا اندازہ تو قیامت کے میدان میں ہوگا, جو داؤد علیہ السلام سے اللہ پاک نے بات ارشاد فرمائی تھی. اس امت کی شان میں حضرت داؤد علیہ السلام سے کہا تھا, وَأُمَّتُهُ مَرْحُومًا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت وہ امت ہوگی جس پر رحم کیا جائے. آتَيْتُهُم مِّنَ النَّوَافِلِ مِثْلَ مَا آتَيْتُ الْأَنبِيَاءَ, میں نے اس قوم کو وہ چیزیں نفل کے طور پر دی جو میں نے نبیوں کو دیں. وَفَرَضْتُ عَلَيْهِمُ الْفَرَائِضَ الَّتِي افْتَرَضْتُ عَلَى الْأَنبِيَاءِ وَالرُّسُلِ, اور وہ چیزیں اس قوم پر فرض کی ہیں جو میں نے نبیوں اور رسولوں پر فرض کی. اور آگے ارشاد فرمایا کہ حَتَّى يَأْتُونِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَنُورُهُمْ مِثْلَ نُورِ الْأَنبِيَاءِ, فرمایا کہ وہ قوم اس شان کے ساتھ قیامت کے میدان میں ہمارے پاس آئے گی کہ اس قوم کا نور نبیوں کے نور کی طرح سے چمکتا ہوا ہوگا. اللہ نے اس امت کو بڑے اعزاز عطا فرمائے, اللہ نے اس امت کو بڑے مقامات عطا فرمائے. مقامات کے ملنے کی بڑی بنیادیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر دنیا میں بھیجا. آپ امام الانبیاء بھی ہیں, آپ خاتم النبیین بھی ہیں, آپ کا ایک نام حاشر ہے اور خاتم بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر اللہ پاک نے دنیا میں بھیجا, اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں آخری نبی, میرے بعد کوئی نبی نہیں, اور تم آخری امت, تمہارے بعد کوئی امت نہیں, کہ اب قیامت تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین چلے گا اور یہ امت اس دنیا میں آخری امت ہے, اس کے بعد کوئی امت نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بن. اب ظاہر سی بات ہے کہ دین کو دنیا میں پہنچانا ہے اور دین کو قیامت تک باقی رکھنا ہے, کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو قیامت تک باقی رکھنے کے فیصلے کیے, تو اس کی سبیل کیا ہو, اس کا راستہ کیا ہو. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں سے اس امت کو اللہ تعالیٰ نے دین کی محنت کی ذمہ داری عطا فرمائی, دین کے کام کی ذمہ داری عطا فرمائی, کہ نبی کے دردوں کو, نبی کے غم کو, نبی کی بے قراریوں کو, نبی کی فکر کو, نبی کے دین کو, کہا کہ یہ امت دنیا میں لے کر چلنے والی.
यौमत दुनिया में लेकर चलेगी कि अल्लाह का दीन दुनिया में कायम। और इसी पैगाम को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत में ट्रांसफ़र किया और बहुत मौक़ों पर समझाया कि भाई मेहनत तुम्हें करनी है, काम तुम्हें करना है। और बतौर ख़ास अपने हज के बयान में अल्लाह के रसूल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अला हल बल्लगतु, क्या मैंने तुम तक दीन पहुँचा दिया? तो साहबा ने कहा, दी कद बल्लगतर रिसाला व अदैतल अमाना व नसहतल उम्मा, आपने रिसालत का हक़ अदा कर दिया, आपने हमारे साथ खैरखाई का मामला किया, आप हमारी हर खैर हमें देकर जाल। तो अल्लाह के रसूल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने कहा कि अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद अला हदा, अल्लाह तू गवाह हो जा, ये सारे कह रहे हैं कि मैंने तेरा पैगाम इन तक पहुँचा दिया। और फिर आगे अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि अला फल्युबल्लिगह शाहिदुल गायब, जो यहाँ हाजिर हैं वो गायबीन तक मेरे दिन की बात के पैगाम को पहुँचा दे। मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने मारिफुल कुरान में लिखा कि गायबीन से मुराद वो लोग भी थे जो उस वक्त तो दुनिया में जिंदा थे लेकिन वहाँ मौजूद नहीं थे, और गायबीन से मुराद वो लोग भी थे जो क़यामत तक आने वाले हैं, ये क़यामत तक आने वाले इंसानों तक मेरे दीन के पैगाम को पहुँचा दो। अब इस पैगाम को सहाबा ने समझा, तबईन ने समझा, तब तबईन ने समझा। हमारे बाद साथी बाज़ मरतबा जोश में कह देते हैं कि उस मौके पर हुजूर ने फरमाया कि भाई तुम मेरे पैगाम को दुनिया में पहुँचाओ, तो जिनकी सवारियों का जिधर रुख था वो उधर ही निकल गए। ऐसा कुछ भी नहीं, हज मुकम्मल नहीं हुआ, अभी तो हज के फ़राइज और चीज़ें बाकी हैं। तो सारा हज मुकम्मल किया, बाद में मशोरों से जैसे तरतीब बनती चली गई अल्लाह के रसूल के हुक्म पर और मशोरों से सहाबा दुनिया के मुल्कों में फैलते चले गए। जैसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी आखिरी अय्याम में अल्लाह के रसूल ने यमन रवाना किया हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, इस उम्मत का सबसे बड़ा मुफ्ती है, और अल्लाह के रसूल रवाना फरमा रहे हैं और नसीहतें फरमा रहे हैं, ये करना, ये करना, ये करना, यहाँ तक कि मदीना के बाहर तक आप पैदल चलते रहे, वो सवारी पर सवार बैठे हैं और आप उन्हें नसीहतें फरमा रहे हैं, वसीयतें फरमा रहे हैं। आखिरी जुमला इरशाद फरमाया था कि मास तुम जा रहे हो, अब जब लौट कर आओगे तो मुझे मदीना में नहीं पाओगे। हज़रत मुआज़ की आंखों से आंसू छलक पड़े, अल्लाह के रसूल की भी आंख में आंसू है ना। हज़रत मुआज़ ने कहा कि हज़रत मैं इधर ही रुक जाता हूँ, और ना अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मास तुम इधर ही रुक जाओ, कहा कि अल्लाह के दीन का तकाज़ा है। वो अल्लाह की राह में गए और जब वाकई मदीना लौट कर आए ना, तो अल्लाह के रसूल न मिले, कब्र अतहर उनकी अपनी आँखों के सामने थी। तो सहाबा दुनिया में फैले, सहाबा हैं, तबईन हैं, तब तबईन हैं, बुजुर्गान दीन है। एक लंबा चौड़ा सिलसिला हमारी अपनी खूबसूरत तारीख है कि 1450 साल की हमारी अपनी तारीख, जिसमें हर ज़माने में अल्लाह के बंदों ने अल्लाह के दीन का काम किया। ये हमारी अपनी तारीख और असलाब पर बहुत बड़ा बहतान है कि जो जुमला कहा जाए कि भाई तबलीग का काम बंद हो गया था, दीन का काम बंद हो गया था, बाद में मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उसको शुरू किया, ये हमारी अपनी तारीख पर बहुत बड़ा बहतान। काम चला है, कमोबेश होता रहा, शक्लें बदलती रहीं, हर ज़माने में अल्लाह ताला ने अपने बंदों से अपने दीन का काम लिया, हर ज़माने में अल्लाह ताला ने काम लिया। अच्छा, काम जिनसे लिया, हर ज़माने में हमें वो उलमा की जमात नज़र आती है कि जिन्हें अल्लाह पाक ने गाइड बनाया, जिन्हें अल्लाह पाक ने इमाम बनाया, जिनको अल्लाह पाक ने कायद बनाया। जब भी दुनिया में बड़े बड़े फितने उठे हैं, अल्लाह ताला ने इस उम्मत के उलमा को खड़ा किया और उन उलमा ने उन फितनों का ताक़ुब किया, और अल्लाह ताला ने उनकी मेहनतों पर, उनकी फ़िक्रों पर उन बड़े बड़े फितनों को अल्लाह पाक ने दफन करके दिखा दिया। शुरू तारीख से देखें, शुरू अय्याम से देखें, साहबा हैं, तबईन हैं, तब तबईन हैं। जब कोई बड़ा फितना दुनिया में उठा है, अल्लाह ताला ने इस उम्मत के अकाबिर उलमा को अल्लाह पाक ने खड़ा करके उनसे दीन का काम अल्लाह ताला ने लिया है। एक ज़माना इस उम्मत पर ऐसा आया, इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का दौर था, उस ज़माने में एक बहुत बड़ा फितना खड़ा हुआ, खल्क़े कुरान का फितना, जिसमें यह कहा जाता था कि कुरान भी अल्लाह की मखलूक है। तो अब चूँकि बादशाह वक्त भी इसका कायल हो गया और बादशाह वक्त ने भी इस बात को कबूल कर लिया, मुअतसिम उसका अपना नाम था, बड़ा जालिम आदमी, बड़ा जाबिर आदमी और बड़ा सख्त दिल इंसान, तो उसने तलवार के बल पर लोगों से अकीदा कबूल करवाना शुरू किया कि तुम भी मानो कि कुरान मखलूक है, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं। अब बाज होता है कि भाई आदमी जान बचाने के लिए थोड़ा सा खामोशी इख्तियार कर लेता है, खैर वो भी ईमान का एक बड़ा दर्जा है। तो बहुत से लोग तो खामोश हो गए कि भाई इस फितने का मुकाबला हम नहीं कर सकते कि बादशाह भी इसका अपना शिकार हो चुका है। और बाज़ ऐसे भी, उनमें सबसे आगे इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, जो उस फितने के सामने खड़े हो गए, कहा कि कुरान मखलूक नहीं है, कुरान अल्लाह का कलाम है, इसकी कुरान से दलीलें दीं, इसकी हदीस से दलीलें दीं, और बाकायदा मुनाजरे हुआ करते थे। जो मुअतसिम बादशाह था उसकी तरफ से भी दो चार थे,
बाज़ होते हैं जिनके पास इल्म होता होता है लेकिन दिल की दुनिया से खाली हुआ करते हैं, दिल की दुनिया अंधे हुआ करती है, या पैसों पर बिक जाते हैं या ओहदों पर बिक जाते हैं। कुछ ऐसे भी लोग बादशाह के साथ में शरीक हैं और बादशाह को कहा कि हम मुनाजरा करते हैं इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह से। मुनाजरा बाकायदा हुआ करता था। हज़रत कुरान से दलीलें देते हैं, हज़रत हदीस से दलीलें देते हैं और कहते हैं मुझे कुरान की कोई आयत पेश कर दो, मुझे हुजूर की कोई हदीस पेश कर दो तो मैं भी मानने के लिए तैयार हूँ। लेकिन दलील कोई ना होती थी, सज़ा के तौर पे इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को कोड़े लगाए जाते थे। रिवायतों में आते, किताबों में लिखा कि 38 कोड़े इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को मारे गए। और कोड़ा ऐसा सख्त हुआ करता था जिसके बारे में मशहूर है कि अगर हाथी को भी एक कोड़ा मार दिया जाए तो चीखता हुआ जंगलों को निकल जाए। 38 कोड़े पड़े इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को। मुनाजरा चलता था, एक मरतबा मुनाजरा हो रहा था और कोड़े भी पड़ रहे थे, मार खा खा के कमज़ोरी आ गई, गश खा रहे थे और बेहोश बार बार हो रहे थे। उधर का जो मुनाजरा करने वाला आलिम था उसका नाम था अहमद इब्न अबी दाऊद, वो अपनी जगह से उठा और करीब आया। हज़रत को गशी तारी हो रही थी, कान में कहा कि अहमद अगर अभी भी तुम मान जाओ कि कुरान मखलूक नहीं है, कुरान मखलूक है, अल्लाह का कलाम नहीं है, तो मैं तुम्हें बादशाह वक्तों के कोड़ों से बचा लूँगा। हज़रत पर तो बेहोशी का आलम तारी हो रहा था, एकदम यूँ समझिए कि चिंगारी भड़की और आँख खोल कर उससे इरशाद फरमाया कि अगर अभी भी तुम मान जाओ कि कुरान मखलूक नहीं, कुरान अल्लाह का कलाम है, तो मैं क़यामत के मैदान में तुम्हें अल्लाह के आज़ाब से बचा लूँगा। अंदाज़ा लगाइए कि कैसी इस्तेक़ामत है, कैसा जमना है, जमे रहे, कई कोड़े पड़े, कैद व बंद की सोहबतें बर्दाश्त करते रहे। आखिर में एक मरतबा बड़े मैदान में मुनाजरा था और सारा शहर आया हुआ और बड़ा मजमा जमा हुआ और ये कोड़े पड़ रहे हैं और पैर में बेड़ियाँ, हाथ में हथकड़ियाँ, बड़े बोझल तबीयत के साथ गिरते पिट पड़ते वो मैदान में पहुँचे। चल रहे थे तो दिल में ख्याल आया कि चलो एक काम करता हूँ, आज ऊपर ऊपर से तस्लीम कर लेता हूँ कि भाई ठीक है, मैं भी मानता हूँ ये कुरान मखलूक है, कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, अंदर तो मैं पक्का रहूँगा और बाद में तौबा तिल्ला कर लूँगा। तो मैं इस इरादे से आगे बढ़ रहा था कि अचानक मजमे को चीरता हुआ एक शख्स आगे बढ़ा और आकर कहा कि अहमद मुझे पहचानते हो? मैंने कहा भाई मैं तो तुझे नहीं पहचानता। उसने कहा मेरा नाम अबुल हैसम है, मैं बगदाद का नामी गिरामी चोर हूँ, मैंने बनू उमैया के कोड़े बहुत खाए लेकिन अपनी चोरी नहीं छोड़ी। मैं तुम्हें अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूँ कि इनके कोड़ों के डर से अल्लाह का दीन मत छोड़ देना, अपना हक मत छोड़ देना। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उस चोर की बातों ने वो इस्तेकामत मेरे दिल में पैदा कर दी। मैंने कहा जान दे दूंगा, अपनी अपनी बात से नहीं पीछे हट सकता, कुरान हदीस से पीछे हट नहीं सकता। अल्लाह ताला ने उनकी इस्तेकामत पर उस फितने को प्यारे भाइयों ख़त्म किया और फिर अल्लाह ने क्या एजाज अता किया, अल्लाह ने क्या मकाम अता किया। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के पास इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का वो कुर्ता कि जो उन्होंने पहना हुआ था और कोड़े लगाए जाते थे, हज़रत ने उसको मंगवाया, उसको पानी में भिगोया और उसका पानी हज़रत ने पिया कि इस बंदे ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, इस बंदे ने बहुत बड़ा इशार किया है। और तारीख में ये जुमला दो लोगों के बारे में कहा गया कि अगर वो ना होते तो इस्लाम ना होता, एक शुरू में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला और दूसरे हज़रत इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह। आप इस जुमले पर अंदाज़ा लगाएं कि वो कितना बड़ा सख्त फितना होगा और इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की इस्तेकामत पर अल्लाह ने उस फितने को ख़त्म किया और वह एजाज़ अल्लाह ताला ने अता किया। किसी को ख्वाब में मिले, ख्वाब देखने वाले ने पूछा हज़रत क्या हुआ, तो कहा कि अल्लाह पाक ने मुझे अपने सामने खड़ा किया और अल्लाह ने मुझसे पूछा कि अहमद तूने कोड़े क्यों खाए थे, तो मैंने कहा अल्लाह पाक आपके लिए खाए थे। अल्लाह पाक ने पूछा क्या वाकई मेरे लिए खाए थे, कहा जी आपके लिए मैंने कोड़ों को बर्दाश्त किया। तो अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि अहमद अब मैं अपने दीदार को तुझ पर क़यामत तक के लिए मुबाह करता हूँ, तो मेरा दीदार करता चला जा। प्यारे भाइयों, उलमा ने हर ज़माने में डट कर फितनों का मुकाबला किया, जम कर फितनों का मुकाबला किया। अंग्रेज़ हुकूमत की मुसीबत हिंदुस्तान पर आई, कौन खड़ा हुआ मुकाबले के लिए? हमारे उलमा खड़े हुए, उलमाए देवबंद खड़े हुए और किस अंदाज से मुकाबला किया आप अंदाज़ा लगाइए, कैसा लगाया, कैसा अपने आप को खपाया। हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, हम कुर्बान जाए बंदे की इस्तेकामत पर, कराची की जेल में कैद हैं और वहाँ पर कोर्ट में मुकदमा चल रहा है और अंग्रेज़ जज कह रहा है कहा कि अहमद तुमने कहा कि अंग्रेज़ की गुलामी करना हराम है और तुमने हराम होने का फतवा दिया, तो कहा कि मैंने दिया था, अभी भी देता हूँ, आइंदा भी दूंगा, मैं अपने फतवे से बाज आने वाला नहीं हूँ। एक दूसरे एक शख्स थे वहाँ पर, उन्होंने कहा कि हज़रत थोड़ा सा नरमी कर लीजिए,
अब इसकी बात कबूल कर लिए जी, जान बच जाएगी। कहा कि अगर मैंने इनकी बात को कबूल कर लिया तो जान तो दरकिनार, मेरा दीन नहीं बचेगा। मैं अपने दीन पर कायम रहने वाला हूँ, मैं अपनी बात पर कायम रहने वाला हूँ। अंग्रेज़ जज ने कहा कि तुम्हें पता है कि तुम्हारे इस फतवे का क्या अंजाम होना, मेरी कलम में इतनी ताकत है कि मैं तुम्हारे खिलाफ मौत का वारंट जारी कर सकता हूँ। तो हज़रत ने कहा कि अंग्रेज़ जज तो मुझे मौत की धमकी देता है। अपना बैग खोला और बैग में से सफ़ेद सफ़ेद कफन की चादरें निकाल के लहराई और कहा कि मैं जब देवबंद से चला था तो कफन साथ में लेकर आया था कि मैं अल्लाह के दीन पर अपने आप को कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। अंदाज़ा लगाइए कि क्या कुर्बानियाँ दी हैं। वो अंग्रेज़ हुकूमत जिसका सूरज दुनिया में डूबता ना था, एक तरफ डूबता तो दूसरी तरफ तुलू होता था, उस अंग्रेज़ हुकूमत के दांत खट्टे कर दिए उलमा देवबंद ने। और कैसा दीन का काम किया, कैसे दुनिया में अल्लाह के दीन का पैगाम पहुँचाया। 6 बर्र आज़म का सफ़र कर लें, हर जगह बड़े बड़े मकाम पर और बड़ा बड़ा दीन का काम करने वाला अगर कोई नज़र आएगा तो उलमा देवबंद की जमात हमें नज़र आएगी कि कैसा काम किया। तफसीर में और तसव्वुफ में देवबंद के पहले शागिर्द थे महमूदुल हसन रहमतुल्लाह अलैह, शेखुल हिंद महमूदुल हसन रहमतुल्लाह अलैह। वो बहुत बड़े आलिम और उनके शागिर्द बहुत अजीब अजीब उनके अपने शागिर्द। किसी ने उनसे कहा कि हज़रत आप इतने बड़े आलिम हैं, आपने आज तक कोई किताब नहीं लिखी। तो हज़रत ने बात बड़ी खूबसूरत कही, कहा भाई मैंने किताब तो नहीं लिखी है लेकिन हर फील्ड में मैंने अपना एक न एक ऐसा शागिर्द छोड़ा है, इसकी मिसाल तुम्हें ना मिलेगी। मैंने हर जगह कोई ना कोई शागिर्द अपना खड़ा किया है। तुम तसव्वुफ में मेरी किताबें देखना चाहते हो तो अशरफ अली थानवी की किताबें तुम देख लो, तुम तफसीर में मेरी किताब देखना चाहते हो, मेरी तसनीफ देखना चाहते हो तो शब्बीर उस्मानी की तसनीफ देख लो जो मेरा अपना शागिर्द है, तुम इस्तेकामत देखना चाहते हो अहमद हुसैन रहमतुल्लाह अलैह उसकी इस्तेकामत तुम देख लो। हर जगह मैंने अपने शागिर्दों को खड़ा किया। प्यारे भाइयों, हमारी अपनी बड़ी ज़रूरत है कि हम उलमा से जुड़कर ज़िंदगी गुजारें, हम उलमा की रहबरी में ज़िंदगी गुजारें। हमारी अपनी दावत तबलीग की खूबसूरत मेहनत है। शुरू ज़माने से हमारी अपनी तबलीग में 6 सिफात हैं जिसमें तीसरे नंबर पर इल्म और ज़िक्रों को शुरू से रखा गया। मुझे तो बहुत सारी सिफात थी लेकिन अकाबरीन ने मशवरा कर करके अल्लाह से दुआएं कर करके 6 सिफात तय की। कहा कि भाई हम 6 सिफात पर उम्मत को खड़ा करेंगे जिसकी बरकतों से इंशाल्लाह पूरा दीन उम्मत में आएगा और दीन का शौक उम्मत में पैदा होगा। पहली सिफत ईमान, दूसरी सिफत नमाज, तीसरी सिफत इल्म ज़िक्र, चौथी सिफत इकराम मुस्लिम, पांचवी सिफत इखलास नियत, छठी सिफत दावत तबलीग। तो तीसरे नंबर पर इल्म और ज़िक्र को रखा गया। हमारी तबलीग में शुरू से हमें यह बात सिखाई गई कि हम उलमा से जुड़कर ज़िंदगी गुजारें, हम उलमा की रहबरी में ज़िंदगी गुजारें। वबा का दौर हो, कोई बंदा डॉक्टर से दूर हो, इस बात का ख़तरा है कि हलाकत तक पहुँचेगा। और फितनों का दौर हो और उम्मत अगर उलमा से कट जाए या काट दी जाए तो इस बात का पक्का यकीन है कि गुमराही तक पहुँचेगी। जब भी उम्मत पे कोई मुश्किल आई है, उलमा ने आगे बढ़कर उस मुश्किल को ख़त्म किया। अल्लाह ने उलमा उम्मत की जमात से माशाल्लाह वो काम अल्लाह पाक ने लिए हैं। लिहाजा हमारी बहुत बड़ी ज़रूरत है कि हम उलमा की रहबरी में ज़िंदगी गुजारें, हम उलमा से पूछ पूछ कर ज़िंदगी गुजारें। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी प्यारी बात इरशाद फरमाई थी, कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमियन औ मुहिब्बन वला तकुन अल-खामिसता फतहलिक अल-खामिसतु अन तुफ़्क़िदा अल-इल्म व अहलहु अव कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी प्यारी बात आपने इरशाद फरमाई। आपने फरमाया कि तुम आलिम बनो या तालिबे इल्म बनो या इल्म को तवज्जो से सुनने वाले बनो या इल्म और उलमा से मोहब्बत करने वाले बनो। और आगे इरशाद फरमाया कि देखो पांचवी किस्म के ना बनना वरना हलाक हो जाओगे। पांचवी किस्म क्या है? खुद इरशाद फरमाया कि पांचवी किस्म यह है कि तुम इल्म से और उलमा से बुग्ज़ रखोगे, ये हलाकत का जरिया है, ये तबाही का जरिया है। लिहाजा हमारी अपनी तबलीग में शुरू दिन से 3 बातें बतौर ख़ास हमेशा सुनाई जाती हैं। एक ये सुनाया जाता है कि भाई उलमा से जुड़कर ज़िंदगी गुजारें, एक एक मसाइल उलमा से पूछें। उलमा से जुड़ने में बड़ी आसानियां हुआ करती हैं, बड़ी राहतें हुआ करती हैं और ज़िंदगियां आसान तरीन हो जाया करती हैं। हारून रशीद ने एक मरतबा ना गुस्से में आकर बीवी से कह दिया कि अगर आज रात तूने मेरे मुल्क में गुजारा तो तुझे 3 तलाक है। बात कह दी गुस्से में, गुस्सा ठंडा हुआ तो टेंशन आया यार अब क्या होगा, उलमा को जमा किया। हर आदमी की परवाज अलग अलग हुआ करती है। जो उलमा थे उनके सामने मसला रखा, तो भाई मैंने गुस्से में बीवी से कह दिया है कि आज रात तूने मेरे मुल्क में गुजारा तो तुझे 3 तलाक है।
तो परवाज़ अलग होती है आदमी की मेहनत की बुनियाद पर, कोशिशों की बुनियाद पर। तो जो उलमा थे उनकी नज़र वहाँ तक ना पहुँच सकें, उन्होंने कहा कि हज़रत आपका मुल्क इतना बड़ा है कि बीवी बच जाए इसकी कोई शक्ल नहीं, मुल्क से बाहर निकालने की शर्त आपने लगा दी है, अब वो बाहर तो निकल नहीं सकती, लिहाजा तलाक से बचने का कोई रास्ता नहीं है। तो हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, भाई कोई इमाम अबू हनीफा के शागिर्दों में है? तो किसी ने कहा, जी अबू यूसुफ नाम का बंदा है, उनका अपना शागिर्द है। कहा जी उसको बुलाओ। वो नौजवान आलिम थे, उनको बुलाया गया। बंदे ने बड़ी मेहनतें की थी और 17 साल यतीम थे, 17 साल अपने उस्ताद के साथ इल्म की मेहनत की और इल्म सीखा, अल्लाह का दीन सीखा। वो तशरीफ लेकर आए, बादशाह ने उनके सामने मसला रखा कि मैंने गुस्से में आकर बीवी से कह दिया है कि आज रात तूने मेरे मुल्क में गुजारा तो तुझे 3 तलाक है, बीवी बच जाए इसकी कोई शक्ल है? तो चूंकि बंदे की मेहनत बड़ी कमाल की थी, तो बंदे ने बर्जस्ता कहा कि एक काम करें, मस्जिद में आपकी बीवी के वास्ते एक खीमा लगवाएं और आपकी बीवी की पूरी रात खीमे में गुजरवा दें, सुबह हो जाए बाहर निकालने तलाक नहीं पड़ेगी। और उलमा भी तो बैठे थे, उन्होंने सवालिया नज़रों से देखा कि बेटा तूने जवाब तो दिया लेकिन तेरे जवाब पे दलील कुछ है? तो बर्जस्ता इन्होंने कहा कि कुरान में अल्लाह कहता है कि वह अन्नल मसाजिद लिल्लाह, कि मस्जिदें अल्लाह की हैं, हारून रशीद की नहीं है। अगर हारून रशीद की हुकूमत मस्जिद के अंदर चलती हो तो 4 की 5 करके बताओ और 2 सजदे के 3 सजदे करके दिखाओ। तो सब ने कबूल किया कि वाकई हारून की हुकूमत चलती मस्जिद के बाहर है, मस्जिद के अंदर नहीं चलती। हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह बड़े खुश हुए, कब 1 लाख रुपया इनको नकद इनाम दिया जाए और कागज कलम मंगवा कर उसमें लिखा कि आज से अबू यूसुफ पूरी इस्लामी मुमलिकत के चीफ जस्टिस होंगे। उलमा की रहबरी में जिंदगियां यूं आसान हो जाया करती हैं। हम उलमा से जुड़े हैं, बड़ा दर्द होता है जब कोर्ट में मुसलमानों को चढ़ते देखते हैं, बड़ा दर्द होता है जब मियां बीवी को एक दूसरे के सामने कोर्ट में खड़ा हुआ देखते हैं। क्या हमारे पास दारुल कजा न था? क्या हमारे पास उलमा न थे? क्या हमारे पास समझाने वाले अहबाब न थे? ये बड़ा दिल का दर्द है कि अल्लाह के लिए हम उलमा से जुड़े हैं, अल्लाह के लिए उलमा की रहबरी में ज़िंदगी गुजारें, दीन की मेहनतों में भी लगे ना तो उलमा की रहबरी में चलें, वरना देखो दिल इतने मजबूत नहीं हुआ करते, आँखें ऐसी बसीरत वाली नहीं हुआ करती, आदमी अक्सर धोखा खा जाता है, आदमी अक्सर गड्ढे में गिर जाया करता है। लिहाजा उलमा से जुड़ें, एक एक मसाइल उलमा से पूछें, मौत मैयत उलमा, कारोबार उलमा, तिजारत उलमा, तबलीग का काम उलमा, उलमा की रहबरी में ज़िंदगी गुजारें। दूसरा बदन बीमार होता है, डॉक्टर के पास जाते हैं, अरे ये रूह भी बीमार हुआ करती है, ये दिल भी बीमार हुआ करता है, हसद है, जलन है, बुग्ज़ है, अदावत है, बड़ा बनने का जज्बा, हुब्बे जा हुब्बे माल है, ये तबाहियों वाले जज्बे हैं। अल्लाह के रसूल ने इन जज्बों को ख़त्म किया कि अपने आप को छोटा बनाना सीखो और इतनी तरबियत फरमाई। मैं क़ुरबान जाऊँ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर, कितना बड़ा हमारी अपनी तारीख का इंसान है, खलीफा बना दिए गए हुजूर के बाद 3 दिन तक मस्जिद के मिंबर पर खड़े होकर हर नमाज के बाद ऐलान करते थे कि लोगों में तुम्हारा अमीर बनने के काबिल नहीं हो, तुम किसी और को अपना अमीर बना लो। हाय रे हाय, कितना छोटा बनाने का जज्बा अंदर में उतरा हुआ था, कितना अपनी शख्सियत को फना करने का जज्बा अंदर में उतरा हुआ था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत फरमाई, दिल की इस्लाह की थी तो पैसे से मोहब्बत नहीं, दुनिया के ओहदों से मोहब्बत नहीं, बल्कि डरते थे कहीं आखिरत मुश्किल में ना पड़ जाए, कहीं हमारी आखिरत मुश्किल में ना पड़ जाए। तो हम अल्लाह वालों से जुड़ें ताकि दिल की इस्लाह हो जाए, हसद जलन बुग्ज़ अदावत बड़ा बनने के जज्बे, इनकी इस्लाह का रास्ता अल्लाह वालों की सोहबत है, अल्लाह वालों का साथ है। सिर्फ आँखें अंधी नहीं हुआ करती, दिल भी अंधे हुआ करते हैं, दिल भी अंधे हुआ करते हैं। और दिल अंधा, दिल का अंधापन कब ख़त्म होगा? जब दिल में अल्लाह की मार्फत का नूर उतरेगा, दिल की इस्लाह होगी, दिल गंदगियों से पाक होगा, और जब दिल गंदगियों से पाक होगा तो वह आँख का नूर अल्लाह ताला देगा, जिसे हदीस में इरशाद फरमाया, इत्तको फिरासतल मोमिन फइन्नहु यंज़ुरु बिनूरिल्लाह, के मोमिन की फिरासत से डरो, वह अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाह एक नूर देता अपने नेक बंदों को देखने का। जुनैद बगदादी बैठे हुए थे, एक खूबसूरत नौजवान आया, खूबसूरत चेहरा, पगड़ी और लंबा सा जुब्बा और चमकता दमकता चेहरा करीब आया और आकर कहा कि आपसे एक हदीस का मतलब पूछना है। कब पूछो? उसने कहा बताएं कि इत्तको फिरासतल मोमिन फइन्नहु यंज़ुरु बिनूरिल्लाह, इस हदीस का क्या मतलब है? हजरत का चेहरा नीचे था, सर ऊपर उठाकर कहा कि ओ यहूदी की औलाद, इसका मतलब यह है कि तू कलमा पढ़ जा। वो था तो यहूदी, मुसलमान का लिबास इख्तियार करके आया हुआ था। ये दिल की आँख का कमाल होता है,
ये दिल की आँख का कमाल होता है। प्यारे भाइयों, हम अल्लाह वालों की रहबरी में ज़िंदगी गुजारें, अल्लाह वालों से जुड़कर चलें। और फिर दावत और तबलीग की एक बड़ी खूबसूरत मेहनत है जिसे 7 बर्रे आज़म में अल्लाह पाक ने अपने करम और फजल से अल्लाह पाक ने चलाया। इस मेहनत में भी जुड़ें, लेकिन कैसे जुड़ें? मुस्बत बनकर, अखलाक के साथ, इखलास के साथ, नबी के दर्द गम के साथ। छोटा सा पाव भर दिल सीने में ना, उसको समंदर जैसा वसी करके हर एक को अपना समझ कर दुनिया में चलना फिरना कि अल्लाह का दीन दुनिया में ज़िंदा हो जाए, अल्लाह का कलमा दुनिया में बुलंद हो जाए। तबलीग सिर्फ भागने दौड़ने की मेहनत नहीं कि भागे जाओ, ये तबलीग का मकसूद अल्लाह के दीन का ज़िंदा करना है कि हम अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अल्लाह का दीन ज़िंदा करें, अपने घर में अल्लाह का दीन ज़िंदा करें और आलम में अल्लाह ताला का दीन ज़िंदा हो जाए। इसके लिए दावत और तबलीग की खूबसूरत मेहनत है, लिहाजा इस मेहनत में हम चलने वाले बने। माशाल्लाह इन्हीं नस्बतों पर अल्लाह के फजल से हमारे अपने नासिक ज़िले का इज्तिमा 18-19 फरवरी को माशाल्लाह शिमला इनके पीछे अमूमी इज्तिमा तय हुआ है। आप हजरात कामयाबी की दुआ भी फरमाएं, मेहनत में भी इंशाल्लाह ताउन करें और अज़्म इरादे भी इंशाल्लाह करें कि हम खुद अल्लाह की राहों में भी निकल कर अल्लाह के बंदों तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाने वाले बनेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह पाक हम सबको समझ अता फरमाएँ, अमल की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाएँ। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।